सर्दी में होने वाली खांसी कभी-कभी बहुत परेशान करती है और बहुत लंबे समय तक चलती है। इसके कई कारण हैं, जो बदलता हुआ मौसम है, जो चेंज इन ह्यूमिडिटी एंड चेंज इन टेम्परेचर है, प्रदूषण है, वायरल फीवर है, ये तमाम परेशानियाँ इसके प्रमुख कारण हैं। इसके साथ-साथ आपकी जो प्री एक्जिस्टिंग प्रॉब्लम है, जैसे अस्थमा हुआ, सीओपीडी हुआ, ये भी आपको काफ़ी हद तक परेशान कर सकते हैं। इसके लिए हमें क्या करना चाहिए? हमें सर्दी से बचना चाहिए, हाइड्रेशन प्रॉपर मेंटेन करके रखना चाहिए। इसके साथ-साथ जो आपकी प्री एक्जिस्टिंग प्रॉब्लम्स हैं, जैसे अस्थमा, सीओपीडी के इन्हेलर्स और अन्य दवाइयाँ, उनका नियमित रूप से सेवन करें। खांसी के लिए जैसे ही शुरू होगी, उसी समय अपने डॉक्टर से सलाह लें। हो सकता है कि एक मामूली एंटी एलर्जिक दवाई या नेज़ल स्प्रे या कुछ अन्य दवाइयों से आपकी खांसी तुरंत मिट सके। अगर ज़्यादा लंबा खींचेंगे, तो वो काफ़ी दिनों तक आपको परेशान करेगी। इन सर्दियों में अपना ख्याल रखिए।